ये है बोट का बेहद पॉपुलर नेक बैंड बोट रॉकर्स 255 प्रो प्लस, जो अब तक की सबसे कम कीमत पर अमेज़न पर उपलब्ध है। इसमें मिलती है 40 घंटे तक की बैटरी लाइफ और फास्ट चार्जिंग ऑप्शन, जिसे 10 मिनट चार्ज करके आप 10 घंटे तक यूज कर सकते हैं। ये वाटर एंड डस्ट रेसिस्टेंट भी है, जो आता है IPX7 की रेटिंग के साथ। इसमें है बेहतरीन बास ड्राइवर, जो 20 हर्ट्ज से 20 किलो हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी को प्ले करता है। ये उन गिनती के नेक बैंड में से एक है जिसे आप एक साथ 2 डिवाइस के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से आप बाई कर सकते हैं। और ऐसे अन्य इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।